राजू जी आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। राजू जी रिंगटोन आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो के कमेंट में अपना नाम ज़रूर लिखिएगा, और किसी को भी अपना नाम का रिंगटोन बनवाना है तो प्लीज़ अपना नाम कमेंट में लिखिएगा, हम आपके लिए रिंगटोन बना के देंगे। राजू जी प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर राजू प्लीज़ पिक अप द कॉल। राजू जी आपका कॉल बज रहा है, प्लीज़ पिक अप द कॉल। राजू जी कोई आपको कॉल कर रहा है, एक बार नहीं आपके पास बार बार कॉल लगाया जा रहा है, पर आप कॉल नहीं उठा पा रहे हैं। प्लीज़ एक बार कॉल उठाएं और बात करें और जानें कौन आपको कॉल कर रहा है। मिस्टर राजू प्लीज़ पिक अप द कॉल।